الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والمؤفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون آمنت بالله ورسوله صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بے پناہ عقیدت و احترام کے ساتھ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نذرانے درود و سلام پیش کرنے کی ہم اور آپ سعادتیں حاصل کریں۔ اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم منبع العلم والحلم والحکم وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله تعالى عليك وسلم۔ میں بغیر کسی تمہید کے اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے اور ابھی باہر سے تشریف لائے ہوئے دو عظیم خطبہ کا خطاب سننا آپ کو باقی ہے۔ خطیب الہند حضرت علامہ مولانا عبیداللہ خان اعظمی صاحب قبلہ اور حضرت علامہ مولانا مفتی شمس الدین صاحب قبلہ جو راجستھان مکرانہ سے تشریف لائے، ان حضرات کا خطاب ہونا ہے اور سوائے 11 بج چکے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ کچھ باتیں جلد از جلد آپ کی خدمت میں پہنچا سکوں۔ ان تمام علماء کا مشکور و ممنون ہوں، ان کی دعاؤں کا طالب ہوں اور ان کی توجہات و عنایات کا بھی طالب ہوں۔ بہت سے حضرات ایسے ہیں جن کے نام سے واقف ہوں، بہت سے بزرگ ایسے ہیں جن کے نام نہیں جانتا ہوں، اس لیے کسی کا نام لینا مناسب نہیں سمجھتا کہ کسی کا چھوٹ نہ جائے۔ ہم اور آپ ایسی محفلوں میں جو شرکت کی سعادت حاصل کرتے ہیں اس کا بنیادی مقصد ہوتا ہے نیکی کمانا، یہی مقصد ہے نا۔ ایسی محفل میں ہم آئے، ہم نے اپنی نیند قربان کی، اپنا وقت یہاں صرف کیا۔ بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے ضروری کام کاج چھوڑ دیے ہوں گے اور اس محفل میں وہ شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ ان سے پوچھے کیوں آ گئے، یہ ضروری کام تھا اسے کرنا چاہیے، یا یہ کہ تمہیں وقت پہ سو جانا چاہیے، بیمار آدمی ہو، دوا کھاتے ہو، کیوں آئے ایسی محفل میں؟ تو اس کا سادہ سا جواب یہی ہوگا کہ ان مجالس میں اور ان محافل میں شرکت ہم اسی لیے کرتے ہیں کہ اپنے نام اعمال میں نیکیوں کا اضافہ کریں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ ہے نا مقصد۔ آج کی گفتگو کے لیے میں نے جس آیت کا انتخاب کیا ہے، اس آیت کو بھی آیت البر کہا جاتا ہے، یعنی نیکی کی آیت۔ اللہ رب العزت نے اس آیت کے اندر نیکی کا ایک جامع تصور پیش کیا ہے، تو ہم آج کی گفتگو میں اسی کو سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ نیکی ہے کیا
और नेकी किसकी है, क्या क्या है दोनों चीजें, नेकी किसकी है और नेकी क्या है, इसको समझने की कोशिश करें। सबसे पहली बात ये समझें कि कोई भी अमल, उसकी दो हालतें होंगी, एक उसका जाहिर, एक उसका बातिन, है ना। एक वो जो हमें दिख रहा है, एक वो जो हमें तो नहीं दिख रहा है लेकिन अल्लाह असल में उसी को देखना चाहता है। क्या बात, ये दो हालतें होंगी ना, कोई भी अमल हम करें ये दो हालतें उसमें होनी है। एक वो कैफियत, एक वो हालत जिसे हम देख रहे हैं। एक शख्स है नमाज पढ़ रहा है, तरतीब से उसने नमाज पढ़ी, पहले नियत बांधी, फिर उसने किरत किया, फिर रुकू किया, फिर क्याम किया, फिर सजदा किया, वगैरह वगैरह। इस तरीके से उसने दो रकत या चार रकत मुकम्मल किया, सलाम फेरा। तो एक उसकी इस कैफियत को जो हमने मुशाहिदा किया, तो हम ये कह सकते हैं कि उसने नेकी की, कह सकते हैं कि नहीं। लेकिन अल्लाह के यहां उसकी इस जाहिरी हालत पर नेकी का फैसला नहीं है, अल्लाह के यहां फैसला होगा उसके बातिन, उसकी जो अंदरूनी हालत है। चुनांचे हदीस है, इन अल्लाह ला यनजुरु इला सुवरिकुम वला इला अमवालिकुम वलाकिन यनजुरु इला कुलूबिकुम। अल्लाह तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता, अल्लाह तुम्हारे मालों को नहीं देखता, फिर देखता किस चीज को है। पैगंबर फरमाते हैं, वलाकिन यनजुरु इला कुलूबिकुम, अल्लाह देखता है तो तुम्हारे दिलों को देखता है। क्या कहने हैं, सुभान अल्लाह। नमाज पढ़ते वक्त दिल की कैफियत क्या थी, बजाहिर हमारा पूरा वजूद तो झुका हुआ था, दिल अल्लाह की बारगाह में झुका था कि नहीं? अगर नहीं झुका था तो ये नेकी नहीं। साफ लफ्जों में समझ लीजिए, नेकी तो छोड़िए, एक हदीस में अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, जो दिखावे के लिए नमाज पढ़े वो मुशरिक हो गए। अल्लाह, जो दिखावे के लिए सदका करे वो मुशरिक हो गया। इस चीज को हमेशा पेशे नजर रखिए। जलसों में भी आप मुकर्ररीन और शोरा को लाकर नजराने दे रहे हैं, देते वक्त आपकी नीयत क्या है? क्या बात है। इस हदीस के आईने में हमेशा अपना चेहरा देखने की कोशिश कीजिएगा। पैगंबर फरमाते हैं, जिसने दिखावे के लिए खर्च किया, सदका व खैरात किया, फकत अशरक, वो तो मुशरिक हो गया। और इसी तरह फरमाया, जिसने दिखावे के लिए रोजा रखा वो मुशरिक हो गया। इसलिए कि इबादत किसके, ये सब चीजें इबादत है ना, ये सारी चीजें क्या है, नमाज है, सदका खैरात है, रोजा है, ये क्या है, इबादत। और इबादत किसकी होती है? सूरतुल फातिहा में क्या पढ़ के आए दिन भर, इय्याका, बोलिए, इय्याका नअबुदु, इसका मतलब क्या है, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, यही मतलब हुआ ना, हम तेरी ही इबादत करते हैं। लेकिन अगर देते वक्त किसी और का ख्याल दिल में आया तो तेरी ही ना रहा, तेरी भी हो गया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, तेरी ही कहां रहा था? देते वक्त शोरा को, मुकर्ररीन को नजराना देते वक्त ये ख्याल आया कि लोग देखें ये कितना लुटा रहा है, जू ही ये ख्याल आया तो अब ये तेरी ही ना रहा, तेरी भी हो गया। थोड़ी सी इन लोगों के लिए भी कर रहे हैं और ये अल्लाह थोड़ी सी तेरे लिए भी कर रहा है। इसी को इकबाल ने कहा, बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से न उम्मीदी, मुझे बता तो सही और काफिरी क्या है, मुझे बता तो सही और काफिरी क्या है। तो ये चीज बुनियादी तौर पर जहन नशीन कर लें कि कोई भी अमल, उसकी दो हालतें होंगी, एक जाहिर एक बातिन। दुनिया वालों के फैसले जाहिर पर होंगे, इसलिए कि दुनिया वालों में कोई ऐसा है ही नहीं नबी के बाद जो अंदर देख ले, नबी के बाद कोई ऐसा है ही नहीं जो अंदर देख ले, बातिन देख ले, जो देखेगा जाहिर देखेगा।
तो जाहिर तौर पर फैसले हो जाएंगे, लेकिन अल्लाह के यहां जो फैसला होगा कि ये नेकी है कि नहीं है, वो जाहिर की बुनियाद पर नहीं, बातिन की बुनियाद पर। क्या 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 क्या, जब इस चीज को आप समझ गए तो अब आइए, इब्तिदा होती है इस आयत की, अल्लाह फरमाता है लैसल बिर अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ वल मग़रिब, नेकी इसी का नाम नहीं है कि तुम अपना चेहरा पश्चिम की तरफ कर लो कि पूरब की तरफ कर लो, नेकी इसी का नाम नहीं है, इसी का नाम नहीं है, इसका भी है, फर्क समझिए, दोनों में फर्क है ना, एक ये कहें कि नेकी यही नहीं है, कौन है जो इस तरह बजा रहा है, मेला ठेला बना देते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ें, اللهم صل وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وعلى آله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم حسنه وجماله وبارك وسلم। देखें हम मुसलमानों का किबला कौन है, काबतुल्लाह, पश्चिम नहीं है, हमारा किबला काबा है, ये तो हम हिंदुस्तान में हैं, यहां से समत जो है वो काबे की पश्चिम की तरफ है, तो हम कह देते हैं कि पश्चिम मुंह घूम के हम नमाज पढ़ते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि हम पश्चिम मुंह घूम के नमाज नहीं पढ़ते हैं, हम तो काबे की तरफ घूम के नमाज, इसीलिए देखिए आप मुतवज्जे हैं ना, इला जिहती मगरिब नहीं कहते, वाह, जब हम नियत बांधते हैं क्या बात, तो मुतवज्जे हैं इला जिहती मगरिब नहीं कहते, मुतवज्जे हैं इला जिहती काबत शरीफ, सुभान अल्लाह, उर्दू में हम ये नहीं कहते हैं कि मुंह मेरा पश्चिम की तरफ, बल्कि क्या कहते हैं, मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, बहुत उम्दा गुफ्तगू, वाह सुभान अल्लाह, तो अभी हम मुसलमानों का किबला काबा, इससे पहले कहां था, बैतुल मक़दिस या बैतुल मुक़द्दस, दोनों लफ्ज वही था ना किबला, अच्छा रसूलुल्लाह जब तशरीफ लाए तो किबला बैतुल मक़दिस है, हुज़ूर उधर घूमकर नमाज पढ़ते हैं, इस पर ताना मारा यहूदियों ने कि ठीक है नया दीन ले आए हैं, लेकिन किबला तो हमारा ही वाला है ना, अल्लाह अल्लाह, यहूदियों का किबला भी वही था, इस पर उन्होंने ताना मारा रसूलुल्लाह को, दीन तो आप नया ले आए लेकिन किबला तो हमारा ही है, रसूलुल्लाह को दिल में एक तकलीफ पहुंची और नमाज की हालत में हुजूर के दिल में यह आरजू पैदा हो गई कि परवरदिगार काश हमारा किबला बैतुल मक़दिस से फेर के तू काबे की तरफ कर दे, अल्लाह, ये ख्याल रसूलुल्लाह को कहां आया, नमाज में, अल्लाह ने यह भी नहीं किया कि ठीक है मेरे हबीब नमाज मुकम्मल कर लो तो किबला बदल देता हूं, नहीं, नमाज में ख्याल आया, नमाज ही में जिब्रील को भेज दिया, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हज़मत मुस्तफा, अल्लाह को यह भी कवारा नहीं कि मेरा हबीब नमाज मुकम्मल कर ले तो अभी भी आरजू पूरी कर दो, नहीं, नमाज ही में जिब्रील आए, वाह वाह, और क्या पैगाम लेकर आए, कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस्समा, अल्लाह कहता है हबीब ये जो आपकी निगाह किसी आरजू में बार बार आसमान की तरफ उठ रही है, अल्लाह कहता है हबीब हम देख रहे हैं, फलनुवल्लियन्नक क़िबलतन तरदाहा, ये निगाह क्यों उठ रही थी रसूलुल्लाह की, इसी आरजू और इसी तमन्ना में कि परवरदिगार बैतुल मक़दिस के बजाय किबला हमारा काबतुल्लाह कर दे, इसी तमन्ना में निगाह उठ रही थी आसमान की तरफ, तो अल्लाह कहता फलनुवल्लियन्नक क़िबलतन तरदाहा, ए हबीब हम अनकरीब किबला उसी तरफ फेर देंगे जिधर आप चाहते, वाह सुभान अल्लाह, अल्लाह ने यह नहीं कहा जिधर मैं चाहता हूं, अल्लाह ने यह नहीं कहा कि जिधर मैं चाहता हूं, बल्कि अल्लाह ने कहा हबीब जिधर आप चाहते हैं, वाह वाह माशाल्लाह, वो लोग अपनी फिक्र दुरुस्त करें जो ये कहते हैं कि किसी के चाहने से कुछ नहीं होता, यहां तो सारा दीन ही नाम है मुस्तफा की चाहत का, हाय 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 हक है, जो चाहा मुस्तफा ने अल्लाह ने उसी को दीन बनाया, बेशक
वो लोग अपने रवैये में तब्दीली लाएं और अपनी फिक्र गलत से बाज आए। ये किसी के चाहने से कुछ नहीं होता। अल्लाह कह रहा है अन करीब हम किबला फेर देंगे उसी तरफ जिस तरफ आप चाहते हैं। कब फेरेंगे? सलाम फेर लीजिए फिर नहीं। फवल्ली वजहक शतर अल मस्जिद अल हराम। ए हबीब जिस पोजीशन में हैं अभी आप उसी हालत में अपना रुख बैतुल मक़दिस से हटा के काबे की तरफ कर। सुभान अल्लाह। इसीलिए आप जाइए, अभी हमारे नाज़िम साहब क़िबला बार बार जिक्र फरमा रहे थे मदीने की हाजिरी का, मक्के की हाजिरी का। जब आप जाएंगे तो एक मस्जिद मिलेगी आपको जिसका नाम है मस्जिद क़िबलतैन। क़िबलतैन का मतलब दो क़िबला। क़िबलतैन का क्या मतलब? दो क़िबला। तो मस्जिद क़िबलतैन उसको क्यों कहा जाता है? ये वही मस्जिद है जहां नमाज पढ़ते हुए जब शुरू किया रसूलुल्लाह ने नमाज तो क़िबला बैतुल मक़दिस था, लेकिन जब खत्म कर रहे हैं तो बैतुल मक़दिस के बजाय काबा हो चुका है। सुभान अल्लाह। दो क़िबला। और कितना घूमे थे रसूलुल्लाह? पश्चिम यहां है ना, यहां के हिसाब से तो मिसाल के तौर पे यूं नमाज पढ़ रहे हैं, यूं पढ़ रहे हैं। एक ये है कि यूं घूम जाए आदमी या यूं घूम जाए, नहीं ऐसा नहीं हुआ, बल्कि रुख इधर था, मुकम्मल यू टर्न करके मुस्तफा ने रुख इधर किया। वाह। इसलिए आप जब जाएंगे वहां उस मस्जिद में, मस्जिद क़िबलतैन में, तो जब दाखिल हो आप तो जो दाखिल होने वाला दरवाजा है उसके अंदर घुस के आप पीछे मुड़ के दरवाजे के ऊपर देखें तो एक मुसल्ले की शक्ल बनी हुई है। यूं मुसल्ले की शक्ल किस लिए है? वो इंडिकेशन है कि रसूलुल्लाह इसी मस्जिद में पहले इधर घूम कर नमाज पढ़ रहे थे और फिर आयत उतरी है तो बिल्कुल यू टर्न किया है और इधर घूम गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खैर क़िबला बदल दिया गया तो पहले क्या ताना मार रहे थे वो बदबख्त कि दीन तो नया ले आए लेकिन क़िबला तो हमारा ही वाला है ना। और जब क़िबला बदल दिया गया तब भी इन बदबख्तों को चैन नहीं मिला। अब ये कहते फिरते थे कि ये क्या दीन है, आज इधर घूमे हुए हैं तो कल इधर घूम जा रहे हैं। उन्हें फिर भी चैन नहीं मिला। इस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह आयत उतारी है लैसल बिर अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबल अल मशरिक वल मग़रिब। उस जमाने में दो जमातें थी, यहूदियों की और ईसाइयों की। उनमें से एक मशरिक की तरफ अपना रुख करता था, एक मगरिब की तरफ अपना रुख करता था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया नेकी इसी का नाम नहीं है कि तुम अपना चेहरा मशरिक की तरफ करो कि मगरिब की तरफ करो। हाँ ये भी नेकी है, इससे इनकार नहीं है। अब ये ना समझ लें कोई कि नेकी ये थोड़ी है, ये भी नेकी है लेकिन यही नेकी नहीं है। ताकि आप तकरीर सुन करके कहें कि चलो कोई बात नहीं पश्चिम के बजाय इधर घूम के पढ़ लेंगे तो नमाज हो जाएगी, तो मौलाना बताएं कि ये नेकी नहीं है। फर्क समझिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि नेकी ये नहीं है, यही नहीं है। दोनों में फर्क समझ में आ रहा है ना। हम इसी को ना समझ लें कि यही नेकी है कि मुंह हमारा काबे की तरफ हो गया, नहीं, बल्कि ये ख्याल करें कि जिस तरह हमारा मुंह काबे की तरफ है दिल रब्बे काबे की तरफ। वाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसीलिए ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं हर कस के दर नमाज नबीनत जमाले यार फतवा हमी दहम के नमाज कजा कुनत। जो शख्स नमाज में अपने मौला का जलवा ना देखे मैं फतवा दे दूंगा कि उसने नमाज ही नहीं पढ़ी। अल्लाह, इसी को हुजूर ने कहा ना, रसूलुल्लाह ने फरमाया जब हजरत जिब्रील ने हुजूर से पूछा या रसूलुल्लाह अखबिरनी अनिल एहसान, ए अल्लाह के रसूल हमें एहसान के बारे में बताएं कि एहसान क्या है, तो पैगंबर फरमाते हैं अल एहसान अन तअबुद अल्लाह कअन्नक तराह। एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत इस शान से करो गोया उसे देख रहे हो। फइल्लम तकुन तरा फइन्नहु यराक, और अगर ये कैफियत नहीं पैदा होती कि तुम उसे देख रहे हो तो ये यकीन तो करो ही कि वो तुम्हें देख रहा है। अल्लाह अल्लाह, बेशक बेशक। अगर इन दोनों हालतों से हमारी इबादत खाली है तो वो इबादत नहीं है, कुछ और है। आला सूरत तो ये है कि हम अल्लाह को देखें, उसके जलवों का मुशाहिदा करें। अब कोई ये ना कहे कि अल्लाह को कैसे देखा जाएगा, उसके जलवे देखिए। सूरज को कितने लोग देखते हैं,
बोलिए, जब सूरज अपनी आबोताब के साथ निकलता है तो नगाह डाल पाते हैं उस पर? तो क्या मतलब सूरज नहीं देखते हैं? चारों तरफ है उसी का नजारा। तो ये जो रोशनियां दिख रही हैं, ये किसकी है? उसी सूरज की है। तो ऐसे ही अल्लाह के जलवे बिखरे हुए हैं इस कायनात के अंदर। देखो इन आंखों से नहीं, इन आंखों दिल की आंखों। तो आला तरीन सूरत यह है कि अल्लाह की इबादत इस शान से करो गोया उसे देख रहे। और दूसरा और आखिरी दर्जा यह है कि अगर उसे तुम नहीं देख रहे हो तो ये यकीन करो कि वो तो तुम्हें देख रहा। वाह माशाल्लाह। लेकिन अफसोस ये कि हम लोगों की हालत दोनों नहीं होती है, न हम अल्लाह के जलवों का मुशाहिदा कर रहे होते हैं और न ये यकीन होता है कि अल्लाह हमें देख रहा है। होता है ये? अगर ये यकीन होता तो हम नियत बांध के दुकान में होते, नियत बांध के दुकान में रहते हैं, नियत बांध के खेत में रहते हैं। इमाम साहब की किरत जरा लंबी होती है तो इमाम साहब को कैसे डांटना है नमाज के बाद, उसी नमाज में प्लानिंग चल रही होती है। सही, ये होता है कि नहीं? सही। इसका मतलब है कि ये हालत पैदा ही नहीं हुई कि अल्लाह हमें देख रहे, ये हालत हुई ही नहीं। एक बुजुर्ग का किस्सा सुन लीजिए, और कहां लिखा ये नफातुल उन्स में, जो मौलाना जामी की किताब है। बुजुर्ग का नाम क्या था? अहमद माशूक तूसी। क्या नाम था? अहमद माशूक तूसी। वो लोगों की नजरों में वो नमाज नहीं पढ़ते थे, लोगों की नजरों में नमाज नहीं पढ़ते थे। हम जैसे लोग रहे होंगे, जिद कर बैठे पढ़िए। उन्होंने कहा कि ठीक है, बहुत जिद करते हो तो पढ़ूंगा, मगर सूरह फातिहा नहीं पढ़ूंगा। तो बोले ये कौन सी नमाज होगी? नियत बांध ली, पीछे से लोगों ने लुक्मा देना शुरू किया सूरतुल फातिहा पढ़ने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जब बार बार लुक्मा दिया गया तो शुरू किया आपने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन, यहां जाके रुक गए। अब पीछे से बार बार लोग लुक्मा दे रहे हैं, इय्याका नअबुदु इय्याका नअबुदु, मगर आगे बढ़ ही नहीं रहे, आगे बढ़ ही नहीं रहे। जब बार बार लोगों ने लुक्मा देना शुरू किया, आपके वजूद में एक थरथरी तारी हुई, जिस्म आपका कांपने लगा, और जो ही जबान से निकला इय्याका नअबुदु, ये जुमला निकलना था कि गश खा के जमीन पर गिरे और हर गुने मुंह से खून उबल पड़ा। अल्लाह अल्लाह। ये जो छोटे छोटे होल्स है ना पूरी बॉडी के अंदर, सुराख है, उनसे खून निकल पड़ा। पानी की छींटे दी गई, होश में लाया गया। पूछा, हुजूर माजरा क्या है? तो कहने लगे, ये मुझसे नहीं हो सकता कि उस जात की बारगाह में खड़े होकर, जो जात दिलों के अहवाल से भी बाखबर है, मैं झूठ बोलूं कि परवरदिगार हम तेरी ही इबादत करते हैं, जबकि उस वक्त भी जिस वक्त जबान से ये जुमला निकल रहा होता है, दिल हमारा खेत खलियान में हुआ। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, क्या कहने हैं, माशाल्लाह, वाह वाह। यकीन है कि नहीं कि अल्लाह दिलों के अहवाल जानता है? बेशक बेशक। इस बात पे ईमान है कि नहीं? अलीम बिजाति सुदूर, वो दिलों की कैफियत से बाखबर है। नमाज में जो हमारे दिलों के अंदर चल रहा है वो नहीं जानता। फैसला कीजिए कि हम नमाज में कहां होते हैं, अल्लाह की बारगाह में होते हैं या कहीं और होते हैं? अल्लाह और भी दूर हो गए आकर तेरे हुजूर में। अल्लाह, हालत इस वक्त होती है कि हम नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सबसे ज्यादा गाफिल हम नमाजी में हो जाते हैं। उससे पहले तो ख्याल भी रहता है कि मस्जिद जाना है, नमाज पढ़ना है, वक्त हो रहा है, अल्लाह का हुक्म बजा लाना है, और जब नियत बांधे तो अल्लाह से दूर हो गए। सारी दुकानदारी दिमाग में चल रही है, किससे कितना लेना है, किसको कितना देना है, है? ये सब चल रहा है कि नहीं चल रहा है? हम लोगों को भी चल रहा है, जलसा पढ़ने जाना है, जमा के आना है, पता नहीं कितना नजराना मिलेगा, कितना नहीं मिलेगा, कुछ तय तमाम तो किए नहीं है। यही सब चल रहा है दिमाग के अंदर और दिल के अंदर। जो मैं सर्व सजदा कभी हुआ तो जमीन से आने लगी सदा, तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज। हाय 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 हाय, सुभान अल्लाह, क्या बात। तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज, क्या मिलेगा। तो हर इबादत का एक जाहिर और एक बातिन,
है या नहीं है? देखिए इसी को कुरान ने अपने अंदाज में एक दूसरे मकाम पे कहा, कुर्बानी के मौसम में अक्सर अपने उलमा से, अपने अइम्मा से इस आयत के उनवान से गुफ्तगु सुनते होंगे आप, अपने अपने इलाके के उलमा और अइम्मा से। क्या? लन यनालल्लाह लहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। अल्लाह को जिस जानवर की तुम कुर्बानी कर रहे हो, हरगिज हरगिज न तो उसका खून पहुंचता है न उसका गोश्त पहुंचता है। ये लन कहा गया, लन, हरगिज हरगिज न उस जानवर का खून पहुंचता है न गोश्त पहुंचता है। तो फिर काहे कुर्बानी कर रहे हो? अल्लाह, न खून पहुंचता है न गोश्त पहुंचता है, पहुंचती क्या चीज है? अल्लाह कहता है वला की यनालहु तक्वा मिनकुम, असल में जो तुम्हारा तक्वा है वही अल्लाह को। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, कानून इस्लाम। कुर्बानी करते वक्त तुम्हारे दिल की हालत क्या है? माशाल्लाह, कलेजी खाने के लिए कर रहे हो तो कलेजी ही मिलेगी, आखिरत में कुछ नहीं मिलेगा। या नामवरी के लिए कर रहे हो कि बड़ा बकरा कर रहा हूं तो बस नाम ही मिलेगा, आखिरत में कुछ नहीं मिलेगा। ये पूछिए इन उलमा से जो यहां स्टेज को जीनत बख्श रहे हैं, हदीस मौजूद है कि नहीं कि कल कयामत में शहीद को लाया जाएगा और अल्लाह फरमाएगा डालो इसे जहन्नम में। वो अर्ज करेगा बारी ताला, मैंने तो तेरे दीन की खातिर अपनी जान का नजराना दिया, फिर जहन्नम क्यों? अल्लाह फरमाएगा मेरे दीन की खातिर नहीं, नामो नमूद के लिए। तो दुनिया में मैंने तुम्हें शहीद कहलवा दिया, आखिरत में तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं। अल्लाह, यह है कि नहीं हदीस में? हाफिज को लाया जाएगा और अल्लाह फरमाएगा डालो इसे जहन्नम। वो कहेगा परवरदिगार मैं तो तेरे कलाम का हाफिज। अल्लाह फरमाएगा मेरे लिए नहीं हुआ था, हाफिज साहब कहलाने के लिए हुआ। हमने कहलवा दिया तुम्हें, हर बड़े हर छोटे की जबान पे हाफिज साहब, हाफिज साहब, हाफिज साहब। दुनिया के लिए तुमने किया, हमने दुनिया में दे दिया, आखिरत में क्या है तुम्हारा? कुछ भी नहीं, चलो जहन्नम। तो असल चीज क्या है? उस नेकी की रूह क्या है? उसका अंदर वाला हिस्सा, उसका बातिन, जो अल्लाह की रजा है, उसकी खुशनूदी है, तकवा है, परहेजगारी। फिर सुन लीजिए उसी आयत पे, ज्यादा लंबी हो जाएगी गुफ्तगू। अल्लाह फरमाता नेकी यही नहीं है कि तुम अपना चेहरा मशरिक की तरफ करो कि मगरिब की तरफ करो। इतना समझ गए ना पस मंजर? अब आगे सुनिए, वलाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वल मलाइकति वल किताबि वन नबियीन। लेकिन नेकी तो उसकी है। अब देखिए तरतीब जरा सा अजीब नहीं लगी आपको? पहले अल्लाह ने क्या कहा? नेकी यही नहीं है। तो उसके बाद बजाहिर देखें तो ये कहता अल्लाह के नेकी यही नहीं है बल्कि ये, लेकिन ये नहीं कहा। अब अल्लाह कह रहा नेकी तो उसकी है, ये नहीं कहा नेकी ये है। अब कहा नेकी उसकी है, किसकी? अगर आसान लफ्जों में इस पूरी इबारत का खुलासा आपको बयान कर दूं तो आसान ये हुआ, नेकी तो उसकी है जिसका सबसे पहले अकीदा दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बिल्कुल आसान इसका खुलासा हुआ। वलाकिन, देखिए आप तर्जमा सुनिए, वलाकिन अल बिर्र मन आमन बिल्लाह, लेकिन नेकी तो उसकी है जो अल्लाह पर ईमान लाए, वल यौमिल आखिर आखिरत के दिन पर ईमान लाए, वल मलाइका फरिश्तों पर ईमान लाए, वल किताब अल्लाह की किताबों पर ईमान लाए, वल नबियीन और अल्लाह के नबियों पर ईमान लाए। ये सारी चीजें अकीदे से मुताल्लिक हैं कि अमल से? अल्लाह पर ईमान, आखिरत पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, किताबों पर ईमान, नबियों पर ईमान, ये सारी चीजें अकीदे से रिलेटेड है ना। इनमें से अमल कोई भी नहीं है, सब अकीदा है। पता क्या चला? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे पहले जब नेकी बयान करना चाही तो ये बताया उसी की नेकी होगी जिसका अकीदा दुरुस्त होगा। अगर अकीदे में फसाद है, ईमानियात दुरुस्त नहीं है, दिन भर में पांच नहीं 25 वक्त नमाज पढ़, उससे क्या हो जाएगा? अगर ईमानियात दुरुस्त नहीं है, दिन भर में पांच नहीं 25 वक्त नमाज पढ़े वो, क्योंकि तरतीब कुरान की यूं ही नहीं होती है, बेमाना नहीं होती है। कुरान में जो चीज तरतीब के साथ होती है उस तरतीब में भी हिकमत है। अब तरतीब में पहले क्या है? ईमान। अल्लाह फरमाता नेकी उसकी है जो इन इन बातों पर ईमान लाए, यानी जिनका ईमान सलामत,
जिनका अकीदा सालिह हो, जिनके अकीदे में फसाद ना हो। तो पहली चीज समझ गए, अब आइए जब अमल की बात। ये तो अकीदा हो गया, अब आइए अमल की बात। अब आगे अल्लाह फरमाता है وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ۔ سبحان اللہ۔ اب عمل شروع ہوا، لیکن ذرا پھر ترتیب پیش نظر رکھیے، عمل میں پہلے کیا ہے؟ ماشاءاللہ، عمل میں پہلے کیا ہے وہ آگے بھی بتا دوں گا، اب سنیے پہلے کیا ہے۔ نیکی اس کی ہے جو اپنا مال خرچ کرے۔ جب عمل کی بات آئی تو سب سے پہلے کیا آیا؟ مال خرچ کرنا۔ یہ بہت کٹھن چیز ہے، یہ نماز کہیے پڑھنے کے لیے تہجد بھی پڑھ لے، لیکن کہیے مسجد کی تعمیر ہو رہی ہے، ذرا بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لے لو، ٹھیک ہے؟ امام صاحب بولے ہیں تو بالکل خیال رکھا جائے گا۔ پھر بیچارے امام صاحب اگلے جمعے کو یاد دلا رہے ہیں آپ بولے تھے خیال رکھیں گے۔ ہاں ہاں بولے تھے نا، ایک دم پیچھے پڑ گئے ہیں بھائی، وہ اپنے لیے تھوڑے پیچھے پڑ گئے، وہ آپ کے پیچھے اسی لیے پڑے ہیں کہ کل قیامت میں آپ نہ پیچھے رہ جائیں۔ اگر یہاں نہیں پیچھے پڑیں گے تو قیامت میں آپ پیچھے رہ جائیں گے، بے شک۔ تو تہجد گزار بھی ہیں مگر مال خرچ کرنے میں آندھی آ رہی ہے، نانی مر رہی ہے۔ اس لیے جب نیکی سے متعلق عمل کی باری آئی ہے تو اس میں اللہ رب العزت نے سب سے پہلے مال خرچ کرنے کو ذکر کیا۔ واتل مال، جو مال خرچ کر۔ اب یہاں پہ ایک ٹکڑا آیا الا حبہی، اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کے دو مطلب ہیں، اور سے سنیے گا۔ الا حبہی کا مطلب کیا ہے؟ مال تو بہت لوگ خرچ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ابھی جو اتنی گفتگو ہوئی نا، ظاہر اور باطن، ابھی میں حدیث سنا چکا ہوں کہ دکھاوے کے لیے مال خرچ کیا تو مشرک ہو گیا، سنا دیا ہوں نا آپ کو حدیث۔ اب یہ الا حبہی سے سمجھیے اس کی اور گہرائی۔ الا حبہی کا ایک مطلب یہ ہوا کہ مال خرچ کرے تو اللہ کی محبت میں خرچ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا معنی کیا ہوا؟ مال خرچ کرے تو اللہ کی محبت میں۔ جی، جس کو ایک مقام پہ اللہ نے کہا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ اللہ کے محبوب بندے تو وہ ہیں جو کھانا کھلاتے ہیں، اللہ حب ہی، اللہ کی محبت میں، کس کو؟ یتیم کو، مسکین کو، قیدی کو۔ اور کھانا کھلانے کے بعد کیا کہتے ہیں؟ انما نطعمکم لوجہ اللہ، ہم نے جو تمہیں کھلایا ہے نا وہ صرف اللہ کی رضا کے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، اس کھلانے کے بدلے میں ہم تم سے کوئی جزا نہیں چاہتے ہیں، کوئی بدلہ نہیں چاہتے ہیں۔ بدلہ تو چھوڑو، ہم اتنا بھی نہیں چاہتے ہیں کہ تم یہ کہو شکریہ، ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ تم یہ اپنی زبان سے کہو کہ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کھانا کھلایا۔ نہ نہ، یہ کہہ کر کے میری نیکی کے اجر کو کم نہ کرو، میں اس نیکی پر جو کچھ چاہتا ہوں وہ اللہ سے چاہتا ہوں، تم سے نہیں چاہتا۔ کیا کہنے؟ واہ واہ واہ۔ تو اللہ عبی کا مطلب سمجھے کہ مال خرچ کریں تو کس کی محبت میں؟ اللہ کی محبت میں، یعنی اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، کوئی اور غرض نہیں ہے۔ کہ ہم مال تو دے رہے ہیں لیکن کیوں دے رہے ہیں؟ تاکہ لوگ میرا پرچار و پرسار کریں، لوگ میرا نام لیں۔ اور مجھے معافی کے ساتھ یہ کہنے کی اجازت دیجئے کہ آج اگر مسجد میں کسی نے زیادہ رقم دی اور امام صاحب نے اس کا اعلان نہیں کیا تو امام صاحب سے دشمنی ہو جائے گی۔ صحیح، سچ ہے، دشمنی بول لے، اور وہ دلے دل میں کہے گا آنا امام صاحب اگلی مرتبہ، پھر بتائیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اللہ حبہی پہ عمل نہیں کیا، کوئی اور غرض چھپی ہوئی ہے، کوئی اور مقصد چھپا ہوا۔ تو یہ معنی سمجھ گئے، لیکن ایک معنی اور ہے اللہ حبہی کا، اور یہ اور زیادہ ہم لوگوں کے لیے نصیحت اور عبرت والا ہے۔ اللہ حبہی کا مطلب مال کی محبت میں مال خرچ کرو۔ ایک تو اللہ کی محبت میں مال خرچ کرے، اور ایک دوسرا معنی کیا؟ مال کی محبت میں مال خرچ کرے۔ اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا وہ مال خرچ کرے جس سے اس کو محبت ہو، وہ مال خرچ کرے جس سے اس کو محبت ہے۔ اب اس کو سمجھیے گا، اب ایک مثال سے سمجھا دیتا ہوں آپ کو۔
बेटा आपका आया रात में और खाना नहीं खा रहा, मुंह फुलाए बैठा है दस्तरखान। आपने पूछा क्या हो गया बेटे, खाना क्यों नहीं खा रहे हो? तो कहेगा अब्बा 10 रुपया गिर गया मेरा। वो क्या बोलेगा कि 10 रुपया मेरा गिर गया। तो आप जवाब में खुद भी हाथ उठा लीजिएगा, चलो मैं भी नहीं खाऊंगा अब 2 दिन, 10 रुपया गिर गया, ऐसा है नहीं? आप बेटे को डांटेंगे, छोड़ो ना पागल, 10 ही रुपया तो गया है, 10 रुपए की हैसियत क्या है, 10 रुपए की बिसात क्या है, 10 रुपए की हकीकत क्या है? यही जवाब होगा कि नहीं होगा? जी कोई बात नहीं बेटा, ऐसे ऐसे 10 रुपए कितने आ जाएंगे, खाना खाओ आराम से, गम ना करो, गया तो गया, 10 ही रुपया नहीं गिरा है। यानी इस 10 रुपए से आपको कोई मोहब्बत नहीं। हाँ अगर 10,000 गिर गया होता तो आप भी खाना छोड़ देते, क्या है ना? नहीं, 10 रुपया गिरा कोई फर्क नहीं पड़ा, कानों पे जू भी नहीं रहेगी, उल्टे बेटे को डांट रहे हैं, इससे मोहब्बत नहीं है आपको। कौन दिन है आज? जुमा। आज जुमा की नमाज में जब मस्जिद की झोली घूम रही थी तो वही 10 रुपया निकाल के जेब से मस्जिद की झोली में डाल रहे थे। अल्लाह, जिस 10 रुपए के गिरने पे जर्रा बराबर मलाल नहीं हुआ, यानी ये इस बात की दलील है कि उस 10 रुपए से आपको मोहब्बत ही नहीं है। और आपने मस्जिद की झोली में वही 10 रुपया दे करके सोचा कि तीर मार लिया। पता क्या चला? आपने अल्लाह की राह में वो माल नहीं दिया है जिससे आपको मोहब्बत है, आपने वो माल दिया है जिससे मोहब्बत ही नहीं है। क्या बात है, वाह वाह वाह, बहुत खूब। वो माल आपने दिया कहां? वो तो ऐसे जेब में हाथ डाल के ऐसे गौर से देखते हैं, जिससे मोहब्बत होती है उसको ऐसे झाड़ झाड़ के अंदर घुसा देते हैं, और जिससे मोहब्बत नहीं है वो निकाल कर ऐसे झोली में दिखा करके लोगों को डालते हैं। जरा आयत सुनिए, अल्लाह फरमाता लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, जब तक अपनी महबूब चीज को राह खुदा में खर्च नहीं कर दोगे नेकी की रूह को हरगिज हरगिज नहीं पहुंच सकते। अल्लाह, महबूब चीज को खर्च करो। समझ में आई बात? बहुत उम्दा। और मिसाल से समझिए, क्या कहने, बकरीद में कुर्बानी किए, बकरा काटे सीना वाला फ्रीज में, कलेजी गुर्दा फौरन भून के लाओ, है ना? और उसके बाद जो छिछड़ा बच गया है तिल्ली फेफड़ा गरीबों में बांट। पता क्या चला? जिससे मोहब्बत थी उसको खुद खाए, जिससे मोहब्बत थी उसको फ्रीज में डलवाए, 3 महीना तक दबा दबा के खाए। जिससे मोहब्बत नहीं है, हमारे घर में कोई फेफड़ा नहीं खाता है, कोई तिल्ली नहीं खाता है, तो उसको गरीबों में बांट के हम हातिम ताई की कब्र पे लात मार रहे हैं। क्या बात है, ये नेकी है? इसको नेकी नहीं कहते। बहुत उम्दा पैगाम, वाह वाह। और मिसाल दे देता हूँ आपको, 10 साल हो गए जींस पहनते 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 पहनते, फटती तो है नहीं, है ना? अब फट भी जाए तो डिजाइन बन जाती है। तो अब 10 साल से पहन रहे थे, अब दिल में जो है सखावत का जज्बा उमड़ आया, और उसके बाद घर वालों से कहते हैं अरे इसको सदका कर दो ना, हमारे पास अल्लाह ने बहुत दिया है। बहुत दिया था 10 साल पहले, क्या नहीं किए थे? वो कपड़ा उठा के क्यों नहीं गरीब को दिया जिस कपड़े से खुद मोहब्बत थी? अल्लाह अल्लाह अल्लाह, क्या बात, जिसको पहन के उब गए थे, जो तुम्हारी नजर को भी अच्छा नहीं लग रहा था उसे तुम बांट रहे हो। वातल माल आला हुब ही, नेकी तो यह है कि इंसान उस माल को खर्च करे जिस माल से उसे मोहब्बत। क्या बात, तो खर्च करते वक्त जायजा ले लीजिएगा कि जो दे रहा हूं उससे मोहब्बत है या जो झाड़ के जेब में रख रहा हूं उससे मोहब्बत है। खूब यार, मुसलमान अपने अपने दिल से पूछ ले, जिसको इकबाल ने अपने अंदाज में कहा है मुसलमान अपने दिल से पूछ, मुल्ला से न पूछ। अपने दिल से पूछ के देख लीजिए आप कि जो 100 का नोट झाड़ के अंदर घुसा दिए उससे मोहब्बत थी या जो धीरे से 10 वाला निकाले थे उससे मोहब्बत। ये फैसला खुद करना है आपको, और अगर किसी नतीजे पर पहुंच जाए ना, अगर तो इसी नतीजे पर पहुंच जाए कि नहीं नहीं 100 वाले से हमको कोई मोहब्बत नहीं है, 10 से है, तो बिलाशुबा आपने नेकी की। लेकिन मैं नहीं समझता हूं कि कोई इस नतीजे पर पहुंचेगा, हर शख्स इसी नतीजे पर पहुंचेगा, नहीं असल मोहब्बत तो मुझे 100 वाले से थी, ये 10 वाले से कहां?
तो इसका मतलब है कि आपने नेकी की ही नहीं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये अल्लाह की आयत कह रही है। बहुत उम्दा, माशाल्लाह। समझ गए इस बात को? अब आइए, ये तो हो गया माल खर्च करना, अल्लाहु बे भी समझ गए, अब कहां खर्च कीजिए। अब एक मसला ये भी तो है ना, माल खर्च करना है अल्लाह की मोहब्बत में या उस माल को खर्च करना है जिस माल से मोहब्बत है, दोनों माना हो गया, लेकिन खर्च कहां करना है? यहां भी हम मुसलमान धोखा खा रहे हैं और हमने कुरान की रूह से खिलवाड़ किया है। कुरान की रूह से हमने खिलवाड़ किया, क्यों? आगे अल्लाह कहता है ज़विल क़ुरबा, माल खर्च करने में सबसे पहला हक जिनका है वो कौन है? तो अल्लाह कहता है तुम्हारे रिश्तेदार है, तुम्हारा अपना भाई है। लेकिन आज हमारी हालत क्या है? सेठ साहब हैं, कलकत्ता में बड़ा कारोबार है, 50 फीट का मीनार अपनी जानिब से उन्होंने मस्जिद का बनवा दिया है, लेकिन अपने भाई की बेटी की जवानी उसकी दहलीज पे कुर्बान हो रही है, उसे देने के लिए पैसे नहीं। अल्लाह, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, ये 50 फीट का मीनार आपको अल्लाह की बारगाह में नहीं बचा सकता है अगर आपकी भतीजी की जवानी कुर्बान हो गई तो। माशाल्लाह। इसलिए कि सबसे पहला हक ज़विल क़ुरबा, ये कुरान ने बताया सबसे पहला हक रिश्तेदारों का है। बाहमा ज़ौक़े आगही, हाय रे पस्तीए बशर, सारे जहां का जायजा अपने जहां से बेखबर। जाकर देख लीजिए मुंबई के सेठों का जायजा ले लीजिए, लाइन लगवा करके और फिरौन बने हुए हैं, लाइन लगवा करके ज़कातें बांटी जा रही है, सदकात व अतियात बांटे जा रहे हैं, और उन्हीं के गांव में उनके भाई को पूरे पूरे महीने अच्छा खाना मैसर। ये लाइन लगवा के बांटना तुम्हारे काम नहीं आएगा, इसलिए कि सबसे पहला हक तो तुम्हारे रिश्तेदारों का है। और रिश्तेदारों में भी अलकरब फलकरब का कायदा चलेगा, जो ज्यादा गहरा रिश्तेदार है उसका नंबर पहले होगा भाई। बल्कि एक हदीस में तो यह भी है कि कहा गया कि फी सबीलिल्लाह, जब खर्च करने की बात आए ना, फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में, तो हम क्या समझते हैं फी सबीलिल्लाह का मतलब है मस्जिद में खर्च करो, मदरसा में खर्च करो। लेकिन जरा सुनिए, फी सबीलिल्लाह खर्च करने की बात बताई गई है तो कहा गया सबसे पहले अपने माँ बाप पे खर्च करो, फिर अपने बीवी बच्चों पे खर्च करो, फिर अपने दूसरे रिश्तेदारों पे खर्च करो, फिर अपने पड़ोसियों पे खर्च करो, फिर मस्जिद में खर्च करो। सुभान अल्लाह। ये तरतीब तो नहीं पलट दी हमने, हमने तरतीब पलट दी है। बाप का इलाज नहीं करवाते हैं कि 70 साल के हो गए हैं, 5 लाख खर्चा भी कर देंगे तो क्या होगा, बचेंगे थोड़े। ये हो रहा है कि नहीं आज के समाज में? ये हमारी मुस्लिम सोसाइटी की ये हालत है। यानी बेटा ये सोच रहा है कि बचेंगे थोड़े, 80 साल तो उम्र हो गई है तो काहे को खर्च किया जाए। लेकिन उसी बाप के दिल से पूछिए कि अब्बा, जब मैं बीमार हुआ था और डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था, आपने क्या किया? अल्लाह, क्या कहने? उस वक्त किसी भी बाप के दिल से जाके पूछिए तो वो कहेगा, मेरे गुर्दे निकाल लो, मेरी किडनियां निकाल लो, किसी तरह मेरे बच्चे को बचा। लेकिन जब खर्च करने की हम उस मोड़ पे पहुंचे तो हमने ये सोच करके बाप का इलाज नहीं करवाया कि बचेंगे तो हैं, क्या किया जाए इतना खर्च करके। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कहीं खर्च करना, जलसे जुलूस में भी खर्च करना, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं। मैं कभी ये नहीं कहूंगा नहीं नहीं आप खूब जलसा करिए, खूब जलसा करिए। पहले अपने माँ बाप का ख्याल कीजिए, वक्त पे उनको दवाएं दीजिए, मुनासिब उनका इलाज करवाइए, फिर जलसे में पैसा खर्च कीजिए। क्या बात है, माशाल्लाह। अगर उनका मुनासिब इलाज नहीं हुआ है तो आप जलसे में हम जैसे लोगों पे लाखों रुपए लुटा दें, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, कोई नेकी हाथ नहीं। बहुत अच्छा। कोई नेकी हाथ नहीं आने वाली। मैं उनमें से नहीं हूं कि आपको कहूं सब्ज बाग दिखाऊं, नहीं नहीं नहीं, आप खर्च कीजिए ना हमारे ऊपर, आपको जन्नत मिलेगी। अपने माँ बाप पे खर्च कीजिए, वहां असल जन्नत के हकदार वहां बनेंगे, आप वहां बनेंगे असल हकदार, तो आप वहां बनेंगे। कहीं नहीं कहा है कि किसी मुकर्रर के कदमों के नीचे जन्नत है,
सच है। लेकिन पैगंबर ने फरमाया है कि तुम्हारी माओं के कदमों के नीचे जन्नत है, तुम्हारे बाप के कदमों के नीचे। वाह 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 वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। लेकिन यहाँ हम नहीं खर्च कर रहे, तो खर्च करने में भी सबसे पहला नंबर किनका है? ज़बिल कुर्बा। उसके बाद दूसरे नंबर पे वली यतामा, यतीमों पे खर्च करो। और अपना ही भतीजा अगर यतीम हो जाए तो उसे दो निस्बत हासिल हो गई कि नहीं? वो ज़बिल कुर्बा भी है और यतीम भी है, यतीम भी है, जिंदाबाद। वो रिश्तेदार भी है और यतीम भी है। लेकिन लानत हो इस समाज पर कि ऐसी सिचुएशन में उसे मसला याद आता है कि अब्बा की जिंदगी में मेरा भाई मर गया है तो महजूब ना हो गया, यानी पूरी विरासत के हकदार हम हो गए इसलिए कि अब्बा की जिंदगी में भाई मर गया। ये नहीं सोचा कि भतीजा तुम्हारा रिश्तेदार भी है और यतीम भी है, उसे तो दोहरा हक हासिल हो गया। तरतीब ही हमने बदल दी। उसके बाद है वल मसाकीन, मिसकीनों पे खर्च कर। उसके बाद है वबन सबील, मुसाफिरों पे खर्च कर। वसाइलीन, मांगने वालों पे खर्च करो। वह फिर रिकाब, उन लोगों पे खर्च करो जिनकी गर्दनें फंसी हुई हैं। उस जमाने में क्या था? गुलाम, बांदी, उन पर खर्च करने का हुक्म आया। आज के जमाने में कोई गुलाम तो है नहीं, आज के जमाने में कोई बांदी तो है नहीं, तो आज किन पर खर्च कीजिएगा? उन लोगों पे खर्च करो कर्ज के बोझ तले जिनकी गर्दन फंसी हुई है। वाह वाह, अपना माल खर्च करके अपने उस मुसलमान भाई को कर्ज की लानत से आजादी दिलाओ, बेशक उसे कर्ज से सुमुखदोष कराओ। वो सुबह से शाम तक खुदकुशी करने की प्लानिंग कर रहा होता है और अगर कर ले तो पूरा समाज जाके फतवे झाड़ता है कि हराम मौत मर गया। माशाल्लाह। लेकिन समाज को ये क्यों नहीं ख्याल पैदा हुआ कि हम उस मुसलमान को कर्ज की लानत से आजादी दिला दें ताकि वो चैन की जिंदगी गुजार सके। बहुत उम्दा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने हुजूर हाफिज़े मिल्लत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, खतीबे आजम हिंदुस्तान हजरत अल्लामा उबैदुल्लाह खान आज़मी साहब क़िबला, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, दयारे मदीना कॉन्फ्रेंस, मुसलमानाने मुरादपुर, मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, फैजाने हुजूर हाफिज़े मिल्लत। हजरात मिल्लते कमेटी का एक अज़ीम शान इंतखाब मेंबर शरीफ पर इस वक्त तशरीफ ला रहे हैं, जो बाहर हैं अदब व एहतराम के साथ अपनी अपनी कुर्सी पर बैठ जाएं। इंशाअल्लाह इनके बाद हजरत का खिताब होगा। तशरीफ रखें। दुरूद शरीफ पढ़ लें। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد بعدد كل حسنه وجماله وبارك وسلم। हम लोगों ने जिन्हें सुनकर तकरीर करना सीखी है वो खतीबुल हिंद तशरीफ ला चुके हैं। अब मैं समेटता हूँ अपनी गुफ्तगू को जल्द अज जल्द ताकि हजरत का भरपूर खिताब हो सके और फिर मुफ्ती शमशुद्दीन साहब क़िबला को भी आना है, मैं समेटने की कोशिश करता हूँ। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत तरतीब ज़हन में रखिए। माल खर्च करने की बात आई, नेकी क्या है? अपना माल खर्च करो अल्लाह की मोहब्बत में। किन लोगों पर खर्च करो? रिश्तेदारों पर, यतीमों पर, मिस्कीनों पर, मुसाफिरों पर, मांगने वालों पर और गर्दन छुड़ाने में। तो गर्दन छुड़ाने का मतलब समझ गए ना? एक कोई बेचारा मकरूज बना हुआ है, फंस गया, कर्ज के बोझ तले दब गया है, तो मुसलमानों की मुश्तरका जिम्मेदारी है कि अपने माल से उसकी गर्दन को छुड़ाए। और एक मौजूदा दौर में एक माना यह भी होगा कि कोई मुसलमान बेकसूर जेल में ठूंस दिया गया, फंसा हुआ, उसके घर वालों के पास इतनी इस्तेआत नहीं है कि वो उसकी बेल करवा सके, उसके लिए अच्छे वकील हायर कर सके। हम मुसलमानों की मिली जिम्मेदारी है, मुश्तरका जिम्मेदारी है, सिर्फ चंदे करके जल से ही नहीं करवाए जाएं,
ऐसे मौके पर अगर कोई मुसलमान बेकसूर जेल में ठूंस दिया गया है, मुसलमान आपसी चंदा करके उस बेकसूर मुसलमान की रिहाई के लिए अच्छे वकील का इंतजाम, माशाल्लाह, उसको बेल दिलाने की फिक्र करें, ये नेकी है, यहां माल खर्च कीजिए। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा वलमु, हाँ, व अकाम अस्सलात व आत अज़्ज़का। अब देखिए, मैंने कहा था ना कि तरतीब कुरान की बेमाना नहीं होती है, इसमें भी हिकमतें छुपी होती हैं। जब नेकी में अमल की बात आई तो सबसे पहले माल खर्च करने का जिक्र, अब आ रहा है नंबर दो पे व अकाम अस्सलात, और नेकी यह है कि नमाज कायम की जाए, नमाज जाया ना होने पाए। अहमियत अपनी जगह है इसकी, ऐसा नहीं है कि आप कहें नहीं नहीं मौलाना साहब ने नमाज को हल्के में ले लिया, ना, अगर किसी ने हल्के में लिया इस्तिग़फ़ार शरा का मुजरिम होगा, वो दीन से हाथ धो बैठे, बेशक बेशक। लेकिन जो तरतीब है कुरान हकीम में, अजब ये कड़ी दरमियानी नहीं है, इसमें भी हिकमतें छुपी हुई हैं, राज पोशीदा है। नंबर दो पे आया अमल में वाकामसला, नेकी उसकी है जो नमाज कायम है, वात ज़कात और ज़कात दे। लेकिन फिर यहां पे एक सवाल पैदा हुआ, जकात में भी माल खर्च होता है और पीछे भी माल खर्च होने की बात आई पूरी, इसका मतलब क्या हुआ? ये जो पीछे जो माल खर्च करने का जिक्र हुआ है ना, ये जकात के अलावा है। जो पहला खर्च करना है वो जकात के अलावा है। एक मौके पर रसूलुल्लाह ने ये जुमला इरशाद फरमाया, इन फिल माल लहक्कुन सिवा ज़कात, तुम्हारे माल में ज़कात के अलावा भी हक है। और उसके बाद ये आयत पढ़ी रसूलुल्लाह, सुभानअल्लाह, ज़कात के अलावा भी हक है। आज तो मुसलमानों की हालत ये है कि ईमानदारी से और दयानतदाराना तरीके से ज़कात ही नहीं निकालते हैं, तो अलावा क्या खर्च करेंगे? हक है, हक है। ज़कात बाद में आ रही है, पहले तो मुतलक का खर्च करो, अपना प्योर माल खर्च करो, अपना शुद्ध माल खर्च करो। लेकिन बखील का बखील ढक्कन बंद किए बैठा है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर ज़कात का जिक्र किया ताकि कम से कम ढक्कन तो खुले इसका। ये जो बुखालत की कैप लगाए हुए है, बुखालत का ढक्कन लगाए हुए, वो तो खुले, उसके लिए आया ज़कात अलग से। वरना असल ये है कि इंसान अपना प्योर माल राह खुदा में खर्च। वाह वाह वाह। उसके बाद आया वल मूफून बियाहदिहिम इज़ा अहदू। ये नेकी सुनते जाइए आप, नेकी किनकी है? उनकी है कि जो वादे को पूरा करने वाले, जो वादा करें उसे निभाएं, उसे पूरा करें। बल्कि एक हदीस में तो रसूलुल्लाह ने हस्र के साथ फरमाया, इन्नमल मुमिनु इज़ा वअदा वफा। हकीकत में मोमिन तो वही है कि जो वादा करे उसे पूरा करे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और मुनाफिक की पहचान बताई रसूलुल्लाह ने, मुनाफिक की तीन खसलतें हैं, वादा करे उसके खिलाफ करे, अमानत रखी जाए तो खयानत करे, और एक हदीस में है कि झगड़ा करे तो झूठ बोले, गाली दे। अगर किसी से तनाजा हो जाए, किसी से इख्तलाफ हो जाए, तो उस सूरत में गालियां बकने लग जाए, वो मुनाफिक। ये हुजूर ने फरमाया। अब मोमिन कौन है? जो वादे को पूरा करे। हम लोग अपना भी जायजा लें, कभी अपने आप को भी तौल लिया करें, पांच जलसे की तारीख ले लिए एक ही दिन में, गौस पाक तो है नहीं आपकी, पांचों जगह चले जाइएगा, वो तो होने से रहे, जाइएगा एक ही जगह, वो चार जगह क्या किए? चार जगह हमने वादा खिलाफी की और पांचवी जाकर जगह जाकर के गौस पाक की फजीलत बयान कर रहे हैं, क्या मोमिनीन की शाने बयान कर रहे हैं। वल मुफून बियाहदिहिम इज़ा अहदू, नेकी उनकी है कि जो वादा करते हैं उसे पूरा करते हैं। उसके बाद कहा वस्साबिरीन फिल बासा वद्दर्रा वहीनल बास, और नेकी क्या है? सब्र करने वालों की नेकी है, खुश दिली तंगदस्ती में भी, मुसीबत के वक्त भी, और मैदान जंग में जब हक व बातिल का मारका चल रहा हो, और उस वक्त हजार मसायब व आलाम के पहाड़ तोड़े जाएं, इन हालात में भी जो सब्र का दामन थाम ले, असल में उसकी नेकी। वाह वाह वाह। तो जरा सी मुसीबत आई नहीं कि जबान से शिकवा बोलना शुरू कर दिया, फिर उसकी नेकी। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया उलाइकल्लज़ीना सदकू व उलाइकहुमुल मुत्तकून, यही वो लोग हैं जो अपने दावे ईमान में और दावे नेकी में सच्चे हैं, बाकी सब झूठे हैं। अल्लाह,
ये अल्लाह का फतवा है, ये अल्लाह का फैसला है। ये जो सिफात बयान की गई, जो भी नेकी का दावा कर रहा है, मैं ये काम नेकी के लिए कर रहा हूं, मैं ये काम नेकी के लिए कर रहा हूं, जरा इस आयतुल बिर की रोशनी में नेकियों का जायजा लीजिए और फिर आखिर में अल्लाह का ये फरमान सुनिए, उलाइकल्लज़ीना सदकू, यही तो वो लोग हैं जो अपनी नेकी के दावे में सच्चे, वउलाइका हुमुल मुत्तकून, और यही वो लोग हैं जो मुत्तकी भी हैं, यानी जिनके अंदरून की हालत बेहतर है, सिर्फ जाहिर नहीं, जाहिर के साथ साथ बातिन भी बेहतर है। अल्लाह हम सबको इस आयत की रोशनी में नेकियों को सबसे पहले समझने की तौफीक अता फरमाए और फिर समझ के बाद उन नेकियों पे अमल पैरा होने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। गुफ्तगू के दरमियान जो कुछ अच्छी बातें मेरे मुंह से निकली हैं वो मिन अल्लाह, उसमें मेरा कोई कमाल नहीं, जो कमियां कोताहियां हुई वो मेरी तरफ से, मैं उन कमियों कोताहियों के लिए एलानिया तौबा करता हूँ। اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات انه هو الغفور الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين وما علينا الا البلاغ السلام عليكم